थैंक यू सो मच मंजूर भाई, दुनिया न्यूज़ एंड समद खान एवरीवन, एंड थैंक यू सो मच ऑल फास्ट फूड डेडिकेटेड टीम एंड वॉलंटियर्स हु आर सर्विंग थ्रू आउट द पेंडेमिक. माशाल्लाह दिस इज़ अवर 50th वीक ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन. दिस इज़ नॉट द गुड वर्ड फॉर इन द टर्म ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, बट you see like the circumstances are not good in the bad situation. How we are serving the community, we know better. Like it's not because the everyone is losing their job, the big businesses are closed, the people are suffering from the insecurity of money, insecurity of food. So in that situation we are serving the community. So I salute to my all dedicated team and volunteers who are standing with me throughout the pandemic and serving the community. Today is the happiest day also because today it was the inauguration in Capitol Hill. I congratulate to Mr. Joe Biden. He is the 46th president of United States, and Vice President Kamala Harris, she is the first time the immigrant community who reached in the Capitol Hill in Washington DC. This is the privilege, this is the, you know, the honor of the all immigrants who come here for fulfill their dreams, fulfill their commitment for better life, for better future. This is all the victory of women community, because the first time who, like the first lady of the vice president who nominated as a vice president. So I, this is my warm wishes for both of them, Kamala and Biden, and we wish and we pray for the good time inshallah will become. Like the 2020 was not the good year, it was a bad year through because of the COVID-19, but hopefully 21 is a good year because the vaccination are available for everyone, and inshallah we will arrange also on passport platform next week the vaccination for our community, special for our senior citizens. And tomorrow is also a good event on passport platform because we arranged a COVID-19 test for our seniors, kids and women. Everyone is welcome, they can come and get their test. So thank you so much, Mr. Mushtaq Umbo Saab is a good supporter and donor. Thank you so much, Amber, always she comes and help the community. Thank you so much, Sabi Aunty, Baby Baji, Rahila Baji, Samira Baji. My best wishes for the Samira Noor. Yeah. She's affected from the COVID-19 also. Why she affected? Saima. Because she was serving the community. Saima. And Saima, Atik, Atik Bhai, they all our members, we are missing them. Heroes. Yeah. And we already nominated as a COVID-19 hero, and now they prove we are hero also because they affected by the COVID-19. Actually they are the soldiers of the Pakistani community and Pakistan women community. How they bravely serve the community when the everyone is scared and everyone is stuck at home, they are here, they're standing to help the community. So it's basically they are the frontline server, frontline hero. And also I really thankful to US Embassy Pakistan. They nominated yesterday as a good organization, COVID-19 non-profit organization, PASWO. So it is the honor, it's a privilege. So thank you so much US Embassy Pakistan. They nominated us as a good organization. 50th program tha. Alhamdulillah bada kamyabi ke sath humne ye din guzara. और इसके अंदर मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ मैडम अतिया शहनाज अदील और दीगर जो इनके रुफका हैं, इधर अंबर है हमारे बहुत अच्छे ये हमारे गेस्ट हैं. तो इसी तरह मैं ये चाहूँगा कि ये पैगाम जो मेरा है ना पूरी दुनिया पर जाए कि गुरबा मसाकीन और मोहताजों के लिए और मुस्तका अफराद के लिए ऐसे काम होने चाहिए और होते रहने चाहिए. ये वो अमल है जो मेरे आका अली सलातुस्सलाम ने हमें स्पेशली तौर पर कुरान में अहादीस के अंदर फरमाया है कि गुरबा मसाकीन और नादार और मुफलस लोगों की मदद करो. तो मैं आज अमेरिका के अंदर ये ब्रुकलिन में कोनी आइसलैंड पे अपनी टीम के साथ खड़ा होकर बड़ी फ़ख्र के साथ ये बात कह रहा हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों को इस मुल्क के अंदर अल्लाह ताला ने तौफीक अता फरमाई और आज हम अपने बिला तकसीम मज़ाहब, यानी कि ये तो होता है ना सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, बिला तकसीम मज़ाहब जो है ना हमने ये सारा सामान अपना सामान जो है ना हमने तकसीम किया और उसके अंदर जो है ना सबसे बेहतरीन क्रेडिट जो है ना वो जाता है मेरी सिस्टर को मैडम अतिया शहनाज बेबी और रहीला को और वो हमारी रूबी बाजी, ठीक है, हाँ जी, और दीगर जो है और मंजूर साहब की वाइफ जो है इनकी और मंजूर साहब को ये अंबर को भी जाता है, ये हर प्रोग्राम पे हमारे साथ होती है माशाल्लाह. तो मैं इनको भी अप्रिशिएट करता हूँ, आई अप्रिशिएट यू, थैंक यू सो मच कि आप हमारे हर प्रोग्राम पे आते हैं.
मुसलमान होने के बावजूद या डिफरेंट रिलीजन होने के बावजूद आप हमें सपोर्ट करते हैं और हम आपको सपोर्ट कर रहे हैं, ये एक बड़ी ही बेहतरीन पीसफुल बात है। इट्स द पीसफुल इज द इंटरफेथ हारमोनी। ये असल में बैनुल मज़ाहब हम आहंगी और इंटरफेथ हारमोनी ये है। ये पूरी दुनिया ये सुन ले कि जब तक हम ये ऐसे नहीं जुड़ेंगे एक दूसरे के साथ तो किसी मुल्क के अंदर इस्तेहकाम पैदा नहीं हो सकता। तो जब हम ऐसे जुड़ जाएंगे सारे मज़ाहिब और बहन भाइयों की तरह रहेंगे तो इंशाल्लाह कभी भी किसी मुल्क का इस्तेहकाम जो है ना वो वेस्ट नहीं होगा। सब प्यार करें, अल्लाह के बंदे हैं, आदम की औलाद हैं, सब एक दूसरे से प्यार करें। इंशाल्लाह एक दिन आएगा कि अमन अमान जो है ना वो यकीनी बन जाएगा। हेलो, माय नेम इज एम्बर एडलर, आई एम रनिंग फॉर ऑफिस इन द 48th डिस्ट्रिक्ट। आई एम आई कंटिन्यू टू बी अमेज्ड बाय एवरीथिंग यू गाइस डू, एंड नाउ यू नो गोइंग इवन वन स्टेप फार्दर एंड डूइंग द टेस्टिंग टुमारो फॉर COVID-19 एंड नेक्स्ट वीक द वैक्सीनेशंस, दिस इज रियली अमेजिंग। एंड आई सपोर्ट वुमेन, आई लव स्ट्रांग वुमेन, आई लव व्हेन पीपल गेट टुगेदर and they help each other and they help their community and they break barriers and they do these amazing things. And you know, you mentioned interfaith connections and really working together. That's what it's all about. You know, that's what my entire existence is about. And I see it's also you guys, you know, and that's why I love coming here so much. And I could say a million great words about you, all day long really, but yes. I'm really proud of everything you're doing and I'm so happy to be a part of it. Thank you so much. Thank you, Amber. Amber also, because she's a hard working and dedicated woman with two youngest kids, she's always serving the community. I saw her everywhere to help out the people, you know. And like the one thing I also want to mention here, because I was watching the inauguration ceremony and the host, she was telling the one thing, she says like across the world the kids, women, girls, men, everyone, they can see this is a land of opportunity. When you see the Kamala Harris as a vice president, you see everything is possible here. If you working hard, you are sincere, you are dedicated to your work and your job, so you can get this goal also. So this is the achievement, the big achievement as a Kamala Harris. I truly support her. So like it's a good inshallah starting a new journey of the United States. औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंशाल्लाह जैसे अमेरिका के अंदर ये पासो टीम काम कर रही है ना, इसी तरह मैंने इंशाल्लाह सोचा है, प्रोग्राम बना रहे हैं हम, क्या हम पाकिस्तान के अंदर भी एक मंथली प्रोग्राम जो है ना वो पासो की जानब से किया करेंगे। तो इंशाल्लाह वहाँ पे भी जो हमारे बहन भाई मुसलमान हैं व दीगर मज़ाहिब जो वहाँ पे मौजूद हैं, इंशाल्लाह उनकी भी इसी तरह मदद होगी, लेकिन मदद उनकी होगी जो ज़रूरतमंद और मुस्तहिक अफराद हैं। तो इंशाल्लाह मैं अतिया और दीगर जो हमारी टीम है, अंबर है, ये सारी टीम है, रोहिला है, ये सारी टीम जो हम इस मौजू पर भी डिस्कस कर रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर कब से और कहाँ शुरू किया जाए, तो हम इंशाल्लाह एक एक ज़िले में इसका दफ्तर भी बनाएंगे और उसके बाद इंशाल्लाह एक एक ज़िले से ये आगाज़ भी होगा। आप दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें इस अच्छे और बेहतरीन काम के लिए जो है ना अल्लाह ताला हमें कामयाबी अता फरमाए और खुदावन ताला हमारी मदद फरमाए। पास हुआ पाकिस्तान, इंशाल्लाह जिंदाबाद। अमेरिका के अंदर हमें फख्र इस बात का है कि अमेरिका में काम करने के बाद पाकिस्तान जो अमेरिका एम्बेसी है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पासो की टीम जो है ना वहाँ पे ऐड हो चुकी है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेहनत कर रहे हैं, तो ये दुनिया की सबसे बड़ी एम्बेसी जो अल्लाह ताला है ना वहाँ पे भी इंशाल्लाह ये रजिस्टर हो चुकी है और वहाँ पे भी इंशाल्लाह हमारी ये कारगुजारी जरूर जाए। तो खासकर रतिया शहनाज को, अंबर को, रहीला असलम को और दीगर जो वहाँ पे और अपने मेरे मीडिया कोऑर्डिनेटर यहाँ मंजूर साहब हैं, अब्दुल समद खान साहब हैं, हमारे शहबाज भाई साहब हैं और दीगर जो हमारे दोस्त हैं, इन सबको मैं मुबारकबाद देता हूँ कि आज अल्हम्दुलिल्लाह हम बड़े फख्र के साथ कह सकते हैं कि पाकिस्तानी एम्बेसी, अमेरिकन एम्बेसी ने हमें ऑन किया। एम्बेसी ने हमें हमारी इस सर्विसेज को सामने रखते हुए हमें ऑन किया और ये बहुत बड़ी फख्र की बात है पाकिस्तानी ख्वातीन के लिए जो अमेरिका में मुकीम है और पाकिस्तानी मर्द जो हजरात है जो पाकिस्तान के अंदर मुकीम है उनके लिए, उनकी कोशिशों का ये सिला
अल्लाह ताला ने उन्हें अता किया कि आज वो अमेरिकन पाकिस्तानी एम्बेसी के अंदर वो रजिस्टर्ड हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह।